हेलो एंड वेलकम दोस्तों, मैं नीरज कुमार फिर से स्वागत करता हूं आपका मेरे इस चैनल मैन मैटेक हिंदी में। आज मैं लेकर आ गया हूं फिर से आपके लिए अनबॉक्सिंग। इस बार जो अनबॉक्सिंग होने वाली है बहुत ही बढ़िया प्रोडक्ट की होने वाली है। प्रोडक्ट क्या है, जैसे कि आप देख सकते हैं, ये प्रोडक्ट हमारा एक चार्जर होने वाला है। बहुत बढ़िया चार्जर है, क्यूसी चार्जर है, क्विक चार्जिंग है। जो इसका आउटपुट है 4.1 एम्पेयर का आउटपुट होने वाला है। पिंगलो कंपनी की तरफ से आता है। ब्रिंग सेल फोन टू लाइफ रैपिड फास्ट चार्जिंग होने वाला है। किस टाइप से डिज़ाइन है जैसे कि मैं दिखाता हूँ। इसमें हम करेंगे इसकी फुल अनबॉक्सिंग प्लस रिव्यू, किस टाइप से क्या है, इसके फंक्शन वगैरह कैसी रही, परफॉर्मेंस, सब कुछ बताएंगे। तो बने रहिए इस वीडियो में। तब तक के लिए दोस्तों, ठीक है, देखिए इस टाइप से लिखा हुआ है ब्रिंग सेल फोन टू लाइफ रैपिड फास्ट यूएसबी चार्जर। जो इसका आउटपुट है 4.1 एम्पेयर, आपको यहाँ पे शो हो रहा होगा। 4.1 एम्पेयर आउटपुट हो, क्यूसी चार्जर है, पिंगलो कंपनी की तरफ से आता है। मोबाइल फास्ट चार्जर इस टाइप से डिजाइन होने वाला है। बाकी चीज़ों की बात की जाए तो इसमें आईओएस, माइक्रोफोन, टाइप सी दोनों तीनों आते हैं। ये जो हमारा होने वाला टाइप सी होने वाला है। बाकी यहाँ पे देख सकते हैं रैपिड फास्ट यूएसबी चार्जर लिखा हुआ है, ठीक है। ओवर वोल्टेज प्रोटेक्शन है, ओवर करंट प्रोटेक्शन है, ईएमआई प्रोटेक्शन है, थर्मल प्रोटेक्शन है, शॉर्ट सर्किट प्रोटेक्शन है। बाकी चीज़ों की बात की जाए तो ये भी सब यहाँ पे मेंशन है। जो इसका प्राइस होने वाला 1299 होने वाला है। ये इसका ऑनलाइन का मैक्सिमम रिटेल प्राइस यहाँ पे मेंशन है। मेक इन इंडिया इनिशिएटिव की तरफ बनाया गया है, देख सकते हैं मेक इन इंडिया। बाकी चीज़ें यहाँ पे लिखा हुआ है, स्ट्रिक्ट क्वालिटी, स्ट्रिक्ट डिटेल, द नेसेसरी डिजिटल चार्जर फॉर द वन होम ट्रिप, एवरी चार्जर आफ्टर 49 प्रोडक्ट टेक्नोलॉजी, 26 आइटम सेफ्टी टेस्टेड। बाकी सब जो भी इसके टेस्टेड वगैरह वो लिखा हुआ है। चलिए हम इसे अनबॉक्स करते हैं, देखते हैं हमें डाटा केबल वगैरह क्या मिलती है और किस टाइप से होने वाला है, और हमें इसमें क्या क्या देखने को मिल जाता है। तो देख सकते हैं दोस्तों, अब ये डब्बा खाली है। जो इसमें प्रोडक्ट है वो बाहर है। तो इसे ओपन करके देखते हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल हमें क्या मिलता है, हमें ये मिलती है छोटी सी डाटा केबल, जो कि हमें टाइप सी होने वाली है। देखिए दोस्तों, टाइप सी डाटा केबल हमें मिल गई। टाइप सी डाटा केबल है, आराम से हम देख सकते हैं। इस टाइप से डाटा केबल होने वाली है, और प्लस ये इस टाइप से ब्लैक कलर में आती है। ये फास्ट चार्जिंग को सपोर्ट करती है, जैसे कि सिंबल दे रखा है, फास्ट चार्जिंग सपोर्ट करती है। इसे यहाँ रखते हैं, अडोप्टर को निकाल के देखते हैं अडोप्टर किस टाइप से अपना होने वाला है। अडोप्टर भी इस टाइप से होने वाला है। यहाँ पे लिख जैसे कि डिज़ाइन में दिखा रखा था, सेम उसी डिज़ाइन में ये आपको होने वाला है। देख सकते हैं दोस्तों, यहाँ पे क्यूसी चार्जर है, फास्ट चार्जिंग से सपोर्ट करता है। बाकी डिटेल यहाँ पे जो इसके मेंशन है, देखना चाहे तो वो आप देख सकते हैं। ये हमारा जो चार्जर है 4.1 एम्पेयर का होने वाला है, जो वारंटी के साथ आता है। 6 मंथ की वारंटी आती है इसकी, ठीक है। 18 वाट का फास्ट चार्जिंग होने वाला है। 18 वाट का फास्ट चार्जिंग है, 4 एम्पेयर टू 18 वाट ये फास्ट चार्जिंग हमारा होने वाला है। सॉकेट बहुत बढ़िया है, काफ़ी ज़्यादा हैवी भी है, इतना लाइट वेट नहीं है दोस्तों। ये थोड़ा सा हैवी वेट आपको मिलेगा, क्योंकि क्यूसी चार्जिंग है तो हैवी वेट तो होना ही है। बिना हैवी वेट के नहीं होता, क्योंकि उसमें बोर्ड जो होता है हैवी होते हैं। जो वायर क्वालिटी की बात की जाए तो वायर टोटली इसकी 1 मीटर की वायरिंग है। वायरिंग थोड़ी सी इसकी नरम वायरिंग है, उतनी ज़्यादा हार्ड नहीं है। ज़्यादा तेज़ की अगर खींचते हैं तो आप ये टूट भी सकती है, क्योंकि उतनी ज़्यादा हार्ड नहीं है, बिल्कुल ही मुलायम वायरिंग होने वाली है। और बट इसकी चार्जिंग क्वालिटी की बात की जाए तो चार्जिंग काफ़ी ज़्यादा बढ़िया है। चार्जिंग से मैं फुल्ली सेटिस्फाइड हूँ। आप अगर आपके पास फास्ट चार्जिंग का फ़ोन है तो ये 3 वाट की है, उससे फटाफट चार्ज कर देगी। चार्जिंग बहुत बढ़िया है, क्वालिटी चार्जिंग क्वालिटी की बहुत अच्छी है। बाकी हीट नहीं होती, गर्म नहीं होती। जब आप इसे चार्ज में लगाते हैं चार्जिंग फटाफट होती है। कोई सा भी फ़ोन है लगाइए, फटाफट चार्जिंग पाइए, क्योंकि ये बहुत बढ़िया प्रोडक्ट है पिंगलो की तरफ से। क्यूसी चार्जिंग है तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, फटाफट चार्जिंग होती है। तो ये छोटी सी अनबॉक्सिंग प्लस रिव्यू थी। आपको पसंद आई है तो लाइक शेयर कमेंट जरूर करिएगा दोस्तों। फर्स्ट ऑफ ऑल, अगर ये प्रोडक्ट लेना चाहता है डिस्क्रिप्शन चेक कीजिए, वहाँ पे आपको बहुत सारे चार्जर के लिंक मिल जाएंगे, वहाँ से जाके आप परचेज कर सकते हैं। फर्स्ट टाइम इस चैनल पे आए तो चैनल सब्सक्राइब करके जाइएगा दोस्तों। साथ ही साथ बेल आइकन भी हिट कर दीजिए, क्योंकि मैं इस टाइप से बहुत सारे नॉलेजेबल वीडियो लाता रहता हूँ। कोई वीडियो आपसे मिस ना हो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।